हम एक ऐसे हवेली में जाते हैं जो 50 लाख से गाड़े गए हैं। इसमें एक लड़की का रोने का आवाज आता है। आप देख सकते हैं ये हवेली। आइए भाई, रिपोर्टर भाई तो जूम कर दीजिए इधर। रिपोर्टर भाई आप थोड़ा इस कैमरा पर बहुत खतरनाक हवेली है। इसमें रोने के एक लड़की का आवाज आता है। आप देख सकते हैं भाई, तो जूम कर दीजिए इसको। देखिए अब आके रात हो गई, काम करो हवेली में घटना आगे हम का करी। आइए हम, अरे बाबा अच्छी बताइए, आपका यहाँ कितने साल से रहते हैं? भाई हम तो रहते नहीं 2 साल से। अच्छा ये बताइए, इस हवेली में क्या सच में आज के जमाने में भूत रहता है? सही में रहता है। हाँ, कहाँ पर रहता है? पता चला इस लड़की हवेली में लड़की रोने का आवाज आता है। जरूर सही के हम क्या जान सकते हैं कहाँ रहती है? जान सकते हैं क्या? हम कल गए थे, मेरे सामने वो खड़ा है। सच में? सच में हवेली में रहती है। क्या हम जा सकते हैं? चले हमारे साथ चल सकते हैं? नहीं हम नहीं जा सकते। अब क्यों? रात हो गया, सुबह में चले। अब सुबह आज हमारे साथ कैमरा वाला भाई आई है। आप है हम डराने की बताया? नहीं चलेंगे। क्यों? आग लेकर चलिए। आग से क्या होता है? आग से वो लोग नहीं आपके सामने नहीं आएगी। सच में? सच में। चलिए तो का सूरत ही आइए, हम थोड़ा एक आदमी से, और उधर है आदमी, उनसे पूछ लेते हैं। फिर ठीक है भाई, आदमी नहीं है, हम अब और आपसे कुछ सवाल करेंगे। चलिए आइए कैमरा भाई, इधर आ सकते हैं। ये बबुआ ने मन जो माई का के बारे में नाम के चक्कर में चल जी मार के भूतला बतिया ना। सच में या अच्छा हम देख रहे हैं, हम ट्राई मार रहे हैं, देख रहे हैं क्या हो रहा है। ट्राई मार रहे हैं तो मार। अच्छा भाई ये बता सकते हैं, वो बाबा कह रहे इस हवेली में भूत रहता है? कौन बाबा? ये बाबा एक गमछी लेके बैठे थे। अरे मर्द चुप पागल, उहे तो भूत हवे। हाँ उहे भूत हो। सही? अरे मर्द तो हमसे अच्छा बात की कह रहे तो उधर मत मर जाएगा। बड़ा खतरनाक, तू बस जानते नहीं हो। सही के तू को मुआ के नहीं ग्रुप पूरा तुम मुए ले। अरे भाई इतना मत तू बहुत चुगला मत देखो भाई, रोड कांप रहा है भाई। अरे मर्द तू चल के चलो दिखा देते नहीं। चलो देख रहे हैं। खतरनाक खुद बार सुन। सही के और उस तरह जुड़ी हुई। आइए हम भी उस हवेली में जान लेते हैं। चलिए अब जाते हैं। चलिए भाई, इधर से कोई गया ना? आइए भाई हम देख सकते हैं, इधर से मेरा पीछे से कोई गया। अब मुझे एहसास नहीं हुआ, कोई पता चला कोई कड़िए कपड़ा में गया। भाई हमको